अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। अल्लाह ताला आप लोगों को सेहत दे, तंदुरुस्ती दे। अच्छा, एक दोस्त का ये आया था कि हंसते हुए या खांसते हुए या छींकते हुए उसका पेशाब निकल जाता है। ये जितने भी आमतौर पे ये होता है, मसानिक में कमज़ोरी की वजह से ये हो जाता है। तो दोस्तों परेशान नहीं होना। आप लोगों को बहुत खूबसूरत और मासूमाना सा एक जिसे कहते हैं एक रेमेडीज़ बता रहा हूँ। ये ले लें इंशाल्लाह। आपका आप हंसें खिलखिला के, खुदा ना खासा खांसें या छींकें तो पेशाब आपका नहीं निकलेगा। तो सबसे पहली रेमेडी है, तो वीडियो शुरू करने से पहले सब्सक्राइब जरूर करना है चैनल को। भाइयों बार बार बोलते हैं, रिक्वेस्ट करते हैं, कोई वजह होती है यार, ऐसे नहीं कहते, प्लीज़ लाजिम क्या कीजिए। कास्टिकम 30, सल्फर 30 और जिमकम मोटेलिकम 30, इन तीनों को सुबह दोपहर शाम लेने से इंशाल्लाह आपका तकलीफ ये ख़त्म हो जाएगी और आप हंसे, खुदा ना खासा खांसी या चीखे, ये प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।